वो हमारी प्लेटें जो हैं, घर के बर्तन किसी भी मटेरियल के हों, उनमें पिलाहट आ जाती है। जब हमारे मेहमान आते हैं तो हम इनको इकट्ठा करके साफ़ करके रख देते हैं, लेकिन उनके ऊपर सालन, हल्दी, कोल्ड ड्रिंक्स के निशान रह जाते हैं, तो वो बहुत बुरे लगते हैं। जब दोबारा हम इनको निकालते हैं, कोई मेहमान आए या घर वालों के आगे रखते हैं, तो ये पीले पीले बर्तन बहुत बुरे लगते हैं। आज मैं इनकी सफाई आपको बताऊंगी कि आपने इसको किस तरीके से साफ़ करना है। जब भी आप इन बर्तनों को निकालेंगी तो ये साफ़ सुथरे चमकदार आपको मिलेंगे। तो आज मैं आपको इसकी सफाई बताऊंगी। और ये देखिए, मेरे पास कुछ प्लेटें हैं जो कि पिलाहट वाली हो चुकी हैं और बहुत बुरी लगती हैं। जब हम उसको दोबारा किसी मेहमान के लिए या घर वालों के लिए निकालते हैं तो ये अच्छी नहीं लगती। और इनकी सफाई करने का एक आसान तरीका बताती हूँ, उसे आप नोट कर लें और फिर आप इसी तरीके को इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपके बर्तन साफ़ सुथरे चमकदार होंगे। इसके लिए मुझे 1 टेबलस्पून मीठा सोडा वो डालना है और 1 टेबलस्पून जो मैंने अभी आपको बर्तन धोने वाला तेल दिखाया है, ये बाज़ार से, मार्केट से बड़ी आसानी से मिल जाता है। इसको भी आप बाज़ार से ख़रीद लें और अपने घर में रख लें। जब आपके बर्तन इस तरह ख़राब होने शुरू हो जाएं तो आप इसको इस्तेमाल करें। 1 टेबलस्पून ऑयल का और 1 टेबलस्पून मीठे सोडे का, और इसमें हम पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब ये झाग वाला पानी बन जाए तो आपने जो भी आपके पास पीले बर्तन घर में मौजूद हैं उनको आपने इसमें डाल देना है और कुछ देर के लिए डुबो के रख देना है। तकरीबन 45 मिनट इसको, जिसके ज़्यादा डार्क कलर हैं यानी पीले हो चुके हैं, उनको 45 मिनट तक रखिए और फिर निकाल के देखिएगा कि वो किस तरह उसका पीला रंग और पिलाहट ख़त्म हो जाएगी। और आप देखिए ये बर्तन आपके चमचम करेंगे। तकरीबन अभी मैं आपको दिखाने के लिए 10 मिनट के लिए इसको डुबोया है और अब मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। देखिए माशाल्लाह से सारी पिलाहट इसमें से दूर हो चुकी है। और अब आप इसे किसी जाली के साथ, कपड़े के साथ या फोम के साथ अच्छे से रगड़ लें, ताकि जो थोड़ी बहुत इसमें पिलाहट रह गई है वो रगड़ने से साफ़ हो जाएगी। और आपने इसको इसी तरीके को फॉलो करना है। अब मैं इसी तरीके से जो दूसरे बर्तन हैं उनको भी इसमें भिगो दूँगी और फिर मैं साफ़ पानी के साथ इसको साफ़ कर दूँगी। आप चाहें तो अपने हाथों पे ग्लव्स रख लें। मैं आपको दिखाने के लिए ग्लव्स इस्तेमाल नहीं कर रही, इसलिए आपकी जो मर्ज़ी है उसी तरीके से आप करें। आप देखिए ये मैंने प्लेट आपको साफ़ करके दिखा दी है। तकरीबन हर बर्तन को हमने इसी तरीके से, जो कि पीला हो चुका है, इसी तरीके से हमने साफ़ करना है और फिर बहुत ज़्यादा हमारी आसानी हो जाती है। अब ये देखें, ये वही बर्तन है जिसमें इतना पीला रंग जम चुका था। अब ये वही बर्तन आपको मैं दिखा रही हूँ कि साफ़ सुथरा माशाल्लाह से हो चुका है। अब आप इसको साफ़ करके अपने बर्तनों को दोबारा से रख सकते हैं। अब मैंने आपको शीशे के गिलास दिखाने हैं जो कि पड़े पड़े अलमारी में काले हो जाते हैं और इस्तेमाल के काबिल नहीं रहते, क्योंकि इनका रंग बहुत काला हो चुका होता है। इनको भी एक आसान तरीका है कि हम अपने बर्तन को ज़ाया ना करें। इनको भी हम अच्छे तरीके से सफाई के साथ साफ़ करके चमकदार बना सकते हैं। आप इसी पानी में इनको भी 10 मिनट के लिए भिगो के रख दीजिए। फिर आप इसको अच्छे से स्कॉच ब्राइट से आप रगड़ लें और इसके बाद देखिएगा कि इनकी भी रंगत माशाल्लाह से बहुत अच्छी और साफ़ हो जाएगी और ये हमारे बर्तन नए जैसे लगेंगे और इस्तेमाल के काबिल हो जाएंगे। ये देखें, ये वही गिलास हैं जो भी मैंने आपको दिखाए थे कि बहुत ही पड़े पड़े काले हो चुके थे। अब मैं इनको साफ़ करके आपको दिखा रही हूँ कि यही मेथड है इसका और आपने इसको इसी तरीके से साफ़ करना है। ये मैंने जो चीज़ें इस्तेमाल की हैं वो कम मिकदार में इसलिए की है कि मैं आपको थोड़ी चीज़ें साफ़ करके दिखा रही हूँ। अगर आपके पास बर्तन ज़्यादा हैं तो आप
इसकी मिकदार को डबल कर लीजिए। अब ये देखें हमारे गिलास चमक गए हैं और माशाल्लाह से बहुत ही शानदार चमकदार वाले गिलास तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिलता रहे। अच्छा, ये आप देख चुके हैं कि ये गिलास कितने साफ़ हो गए हैं। अब एक और मेथड मैं आपको बताती हूँ, वो भी यही तरीका है कि ये हमारे पास प्लेट है, इस पर कुछ पक्के दाग लग चुके हैं, उनको भी साफ़ करने का एक बहुत ही आसान तरीका है कि इस पर आप हाफ़ टी स्पून मीठा सोडा फैला के डाल दीजिए और हाफ़ टी स्पून कोई सा भी सर्फ घर में हो वो भी इसमें फैला के डाल दीजिए। अब इसको मज़ीद इस दाग को साफ़ करने के लिए एक लेमन ले लीजिए, उसको भी आप अच्छे से निचोड़ लीजिए और फिर इसको निचोड़ने के बाद इन चीज़ों को मिक्स करके आप इस प्लेट को कुछ देर के लिए ये लगा दीजिए और फिर देखिएगा कि ये भी माशाल्लाह से साफ़ हो जाएगी। अगर आपके पास लेमन नहीं है तो आप सिरका यूज़ कर लें, 1 टीस्पून सिरका यूज़ कर लें और फिर आप इसको किसी अच्छे से कपड़े के साथ या जाली के साथ अच्छे से फैला दीजिए ताकि आपके जो दाग हैं बर्तनों पे वो साफ़ होने में आसानी हो जाए और जब हम इनको इस्तेमाल करें तो ये बहुत ही साफ़ सुथरे बर्तन आपको मिलें। अब मैं इसको बहुत ही अच्छे तरीके से रगड़ रही हूँ ताकि ये साफ़ सुथरे हो जाएं और इसके जो रंगत है, इस पे जो पिलाहट है या कोई काली चीज़ लग गई है तो वो भी साफ़ हो जाए। अब मैं साफ़ पानी के साथ इसको धो के दिखाऊंगी। अगर आप ख़ुद धोती हैं तो ठीक है, अगर आपने हेल्पर रखा हुआ है बर्तन धोने वाली तो उसे आप महीने में 2 बार यही तरीका करके अपने बर्तनों को साफ़ करके खुशक करके अपने अलमारी में रख दीजिए। जब भी आप निकालेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी और ये बहुत ही साफ़ सुथरे बर्तन होंगे। अब मैं आपको पानी वाली बोतल दिखाऊंगी जो कि हम स्टोर में फेंक देते हैं और उसे इस्तेमाल नहीं करते। आज मैंने इनको निकाला है और ये बहुत ही गंदी हो चुकी हैं, स्टोर में पड़ी थी। तो आपको मैं इसकी सफाई का भी यही तरीका बताऊंगी। जो चीज़ें मैंने अभी आपको बताई हैं वही, जो पानी आपके पास बच गया था ऑयल का, मीठे सोडे का, तो उसको आप इसी पे यूज़ कर लीजिए। और ये देखें मैं इसके साथ स्टील मुंज की तारें जो हैं उनको लगा रही हूँ या स्कॉच ब्राइट है उनको आप ले लीजिए और इसके साथ रगड़ के ना आप इस पानी से इसको अच्छे से साफ़ करें। टिप मैं आपको मटर छीलने की सिखाऊंगी, वो बहुत ही आसान है और जब हम मटर लेके आते हैं तो हमें बहुत महसूस होता है कि ये कुछ मटर सख्त होते हैं, उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। और इसकी आसानी के लिए मैं आपको ये एक तरीका बताती हूँ कि आपने ये मटर जो हैं प्रेशर कुकर में डाल देने हैं छिलके समेत और इसमें 1 गिलास पानी डाल दीजिए और आपने कुकर को बंद कर देना है। जब इसको अच्छे से स्टीम मिल जाए तो आपने ये सीटी को नहीं चलने देना, सिर्फ आपने इसकी स्टीम देनी है ताकि ये मटरों के छिलके नरम हो जाएं और थोड़ी देर के लिए इसको हम गर्म करके उतार लेंगे, ये जिस तरह के मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी मैंने इसको स्टीम देने के लिए 1-2 मिनट के लिए इसको मैं चूल्हे पर रख दिया है और इसके नीचे आग लगा दी है। अब देखिएगा कि 2 मिनट में या 1.5 मिनट में ये इसको स्टीम मिल जाएगी तो फिर हम इसको आसानी से छील लेंगे और इसके दाने इसी तरह फ्रेश होंगे और इन दानों को हम फ्रीज़ भी करेंगे। अब ये देखें मैंने थोड़ी देर के लिए इसको स्टीम दी थी। अब इसके छिलके देख लीजिए कि इसके छिलके किस कदर नरम हो चुके हैं और ये बड़ी आसानी से अब ये सख्त वाले छिलके आसानी से खुल जाएंगे। आप देख लीजिए कितने फ्रेश हैं ये और इसको हम पकाने के लिए फ्रीज़ कर देंगे। आप भी इस तरीके को ज़रूर करें और दूसरों को भी बताएं ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए। और ये देखें मैं आपको ये तमाम मटर कितनी आसानी से छिलका खुल जाता है और इसमें ये मटर शामिल कर लेंगे। तो आप ये देखिए इसी तरीके से आपने एक एक छिलके वाले मटर को निकाल के एक बॉल में डाल लेना है
और इसमें सारे मटर शामिल कर देने हैं। अब आपको ये तरीका आसान लगेगा। अब अगर आपको ये तरीका आसान लगे तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये देखें, ये मैंने कितनी आसानी से, और कोई मटर इसमें पका नहीं है, उसी तरह फ्रेश जिस तरह के मटर के छिलके में ये फ्रेश होते हैं। इसमें कोई ये पका नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ इसका छिलका नरम हुआ है जो कि मैंने स्टीम किया है। अब इसमें कुछ ऐसे मटर होते हैं जिनकी शाखें निकली होती हैं, वो दूसरे मटरों को भी ख़राब करते हैं, इसलिए इसको हम फ्रीज़ करेंगे और फिर हम जब भी खाना वगैरह तैयार करना हो या चावल पकाने हो तो ये आपको फ्रेश इसके मटर के दाने मिलेंगे और बहुत ही आसान हो जाएगा हमारा ये मटरों का मसला। अब ये देखिए, मैंने इसको तैयार कर दिया है। अब ये थैली मैं फ्रीज़ कर दूंगी या फ्रिज में रख दूंगी। ये देखें, अब इसमें जब तक आप चाहें, जब आपका दिल करे, अपने ये तैयारशुदा मटर निकाल के अपने खाने के लिए तैयार कर लीजिए। अब इसका दूसरा भी तरीका एक है, वो भी आप कर सकती हैं। अगर आपने प्रेशर कुकर में इसको नहीं स्टीम देनी तो इसका एक और भी हल है, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे घरों में गैस भी नहीं होती, तो उसका फिर नेमुल बदल यही है कि हम एक कपड़ा लेंगे, कपड़े पे अपने तमाम मटर डाल देंगे जो कि हमें फ़ौरी दरकार है और उनको छीलना है। उसको हम इस्त्री से मटरों को प्रेस करेंगे। जब ये मटर प्रेस हो जाएंगे तो इसमें स्टीम आ जाएगी और इसको भी हम बड़े आसान तरीके से छील लेंगे और हमारे मटर बहुत ही अच्छे तरीके से निकल आएंगे। अब इन मटरों के ऊपर हम एक और कपड़ा डाल देंगे और ये देखिए, मैंने अब इस्त्री लगा दी है। अब इसको इस्त्री से प्रेस करूँगी ताकि इसकी हीट जो है वो इनके छिलकों में आ जाए और छिलके नरम हो जाएं और हम आसानी से, एक तरीका मैंने आपको प्रेशर कुकर वाला बताया है और दूसरा मैं आपको इस्त्री वाला बता रही हूँ। ये देखें, अब तमाम मटर स्टीम हो चुके हैं और इसके जो छिलके हैं वो कितने नरम हो गए हैं और इसको भी हमने निकाल के एक बॉल में रख लेना है और इसको भी हम स्टीम कर लेंगे। ये देखें, माशाल्लाह से कितने आसानी से हमारे मटर के दाने निकल रहे हैं और कितने फ्रेश हैं, और इसको हम किसी वक्त भी अपने खानों में इस्तेमाल करेंगे। अब ये मैं आपको दिखा रही हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी।